चलिए दोस्तों, आज हम शोल्डर आयरन की मदद से डिस्प्ले कॉम्बो वाले बेल्ट पे सॉकेट कैसे बदलते हैं वो देखते हैं। तो सबसे पहले इस तरह से हमको शोल्डर आयरन को रख देना है, थोड़ा फ्लक्स लगा देने का है और शोल्डर आयरन पे हमें इस बेल्ट को ऐसे रखना है और थोड़ी ही देर में ऐसे ही देखो ये निकल गया। देखिए दोस्तों, एकदम पूरी सही तरीके से निकला है ये, कहीं से भी कुछ भी डैमेज नहीं हुआ है हमारा सॉकेट। ये देखिए, और हमको पेस्ट भी उसको लगाने का तरीका भी ऐसा ही लगाने का है। फोकस नहीं कर रहा है ये। हाँ, देखिए हमने जो सॉकेट निकाला है उसे अब हम दूसरे बेल्ट पे पेस्ट करेंगे। तो पेस्ट करने के लिए पहले उसको उसकी पोजीशन में रख देने का है। पोजीशन सेट करके एक बार उसका पोजीशन सेट कर देते हैं। देखिए दोस्तों, उसका पोजीशन हमने सेट कर दिया है। फिर क्या करना है, इसको शोल्डर आयरन पे रख देने का। इसको ऐसे ही रख देने का है, कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। देखिए दोस्तों, ये हमारा डिस्प्ले सॉकेट पूरी तरह से लग गया है, एकदम आसान तरीके से। अभी मैं आपको इसको क्लीन करके दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, हमारा सॉकेट क्लीन हो चुका है। चलिए मैं आपको माइक्रोस्कोप में दिखाता हूँ किस तरह से लगा है ये। देखिए, कोई भी पॉइंट शॉर्ट भी नहीं हुआ हमारा, और पूरी आसान तरीके से जैसे कंपनी से लगाया हुआ आता है वैसे ही हमने लगाया है इसको। देखिए, तो दोस्तों आप भी इसी तरह से अपना काम कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, हमारा डिस्प्ले कनेक्टर जो हमने चेंज किया वो एकदम सही तरीके से हो गया है। डिस्प्ले आ गई हमारी। थैंक यू दोस्तों।